अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल रानी ब्यूटी फैशन। सब कैसे हैं? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज की वीडियो में आप देख रहे हैं बहुत ही ब्यूटीफुल एंड एचडी मोबाइल वॉलपेपर्स। आई होप आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि मेरे आने वाली हर न्यू अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे और आप लोग ईज़िली मेरी वीडियोस को देख सकें और एंजॉय कर सकें। इसके अलावा और भी वॉलपेपर्स देखने के लिए मेरे चैनल का विज़िट करें। आपको मेरे चैनल पर हर तरह के वॉलपेपर से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी। और इसके अलावा अगर आप लोग पोइट्री में इंटरेस्टेड हैं या फिर ड्रेस डिज़ाइनिंग में इंटरेस्टेड हैं, आप लोगों को इन टॉपिक से रिलेटेड भी मेरे चैनल पर बहुत सी वीडियोस और कलेक्शन देखने को मिलेंगी। आई होप जो आपको ज़रूर पसंद आएंगी। आज की जो वीडियो है वो वॉलपेपर्स पर है। वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, और ये भी बताइएगा कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं, ताकि उस टॉपिक पर मैं आपके लिए वीडियो बना सकूं। सो वीडियो को देखते रहिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।